99.9% लोगों को यही लगता है कि जब ये मछली पत्थरों से टकराती है तो उसके अंदर से खून निकलने लगता है। तो मैं आपकी तसल्ली के लिए बता दूं कि ये खून नहीं है। तो फिर ये क्या है? दरअसल ये है बोनी स्पर्म व्हेल, जो नॉर्मल स्पर्म व्हेल के मुकाबले काफी छोटी होती है। और अभी जो इसके अंदर से खून जैसा लाल रंग निकल रहा है वो खून नहीं है बल्कि इंक है। और ये इंक 11 लीटर तक रिलीज कर सकती है। और ये ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि इसके पीछे इसका दुश्मन समुद्री सी लायन पीछे पड़ा है। और ये इंक शिकारी दुश्मन को चकमा देने के लिए काफी है। सब्सक्राइब